Hello guys, I am Suman. So today I am making this video to reveal what's going on in my life. From past few days I was struggling from mental health. बॉडी डिस्मॉर्फिया होता है तो कभी अपनों के दिए हुए ट्रॉमा याद आता है। सबने मुझे अंदर से तोड़ दिया था। Now I am trying to recover from it. और इस बार मैंने एक बहुत टफ डिसीजन लिया है। I blocked every single person I know. क्योंकि कभी कभी लोग डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली आपके कॉन्फिडेंस को तोड़ देते हैं। मुझे पता है ये सब डिसीजन लेना इजी नहीं था लेकिन ये सब नेसेसरी था। अगर आप भी किसी ऐसे फेज से गुजर रहे हो सो जस्ट रिमेंबर, इट्स ओके टू स्टेप बैक, इट्स ओके टू चूज योरसेल्फ।